प्यारे बच्चों आज अपन क्लास 4 गणित दी दुनिया चैप्टर नंबर 1 ते एक्सरसाइज 1.2 करेंगे चलो शुरू करते हैं बच्चों पहला सवाल है दीती संख्या ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਕੇ ਅਗਲੀਆਂ 5 ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਲਿਖੋ ਇੱਕ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸੰਖਿਆ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਅਗਲੇ 5 ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਆਪਾਂ ਨੇ ਲਿਖਣੀ ਹੈ 2128 ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ 2128 ਇਸ ਤੋਂ ਅਗਲੀ ਕੀ ਹੋਗੀ ਬੱਚੋ 2129 दो हज़ार एक सौ ती दो हज़ार एक सौ इकती दो हज़ार एक सौ बत्ती दो हज़ार एक सौ ये लिखता अगे देखो बच्चो नौ सौ छियानवे तो बाद नौ सौ सतानवे नौ सौ अठानवे नौ सौ नड़िनवे हजार एक हज़ार एक उस बच्चो दो हज़ार अठ सौ बत्ती इस तो अगली पंज्या की होगी दो हज़ार अठ सौ तेती दो हज़ार अठ सौ चौंती दो हज़ार अठ सौ पैंती दो हज़ार अठ सौ दो हज़ार अठ सौ सैंती ठीक है बच्चों अगे देखो पाँच हज़ार नौ सौ उन्नानवे तो बाद हजार नौ सौ नब्बे हज़ार नौ सौ इक्यानवे हज़ार नौ सौ बानवे हजार नौ सौ तिरानवे तो पाँच हज़ार नौ सौ चौानवे ठीक है बच्चों अगे देखो सत्त हज़ार नौ सौ अठानवे तो बाद बच्चो सत्त हज़ार नौ सौ नड़िन्नवे फिर अठ हज़ार अठ हजार एक अठ हज़ार दो अठ हज़ार तीन अगे देखो बच्चो चार हज़ार सत्त तो बाद संख्या की होगी चार हज़ार अठ चार हज़ार नौ चार हज़ार दस चार हज़ार ग्यारह तो चार हज़ार बारह ठीक है बच्चों अगे देखो सवाल नंबर दूजा द्ती संख्याव तो शुरू करके पिछलियां संख्याव लिखो हूँ आप तो पिछलियाँ लिखनी है बी इस तो पेल के संख्या होगी जिमें एक हज़ार चार है एक हज़ार चार तो पहला की होगी एक हज़ार तीन उस तो पहला एक हज़ार दो एक हज़ार एक तो हज़ार तीन सौ नड़िनवे यानी कि आपू पिछे न चलना है छे सौ चौबी तो पहला छे सौ तेई छ सौ बई छे सौ इक्की छे सौ भी ते, छे सौ उन्नी अगे देखो बच्चों नौ हज़ार एक सौ तिरासी तो पहला नौ हज़ार एक सौ बयासी नौ हज़ार एक सौ इक्यासी नौ हज़ार एक सौ अस्सी नौ हज़ार एक सौ उनासी नौ हज़ार एक सौ अठहत्तर ठीक है बच्चों अगला देखो सत हज़ार छब्बी तो पहला सत्त हज़ार पच्ची सत हज़ार चौबीस सत्त हज़ार तेई सत हज़ार बई तो सत्त हज़ार इक्की ठीक है बच्चों इस पाँच देखो अठ हज़ार तीन सौ तीन तो पेल्ह कि संख्या होगी अठ हज़ार तीन सौ दो अठ हज़ार तीन सौ एक अठ हज़ार दो सौ नड़िनवे अठ हज़ार दो सौ अठानवे ठीक है बच्चों अगे देखो छे हज़ार चार सौ पचासी तो पहली पंचख्या की होगी बच्चों छः हज़ार चार सौ चौरासी हज़ार चार सौ हज़ार चार सौ बयासी हज़ार चार सौ इक्यासी हज़ार चार सौ अस्सी ठीक है बच्चों अगे देखो हम आपने खाली थावा भरनी बच्चों देखो इस एस... बई सौ है हजार दो हज़ार दो सौ इस तो अगे खाली स्थान है तो इस मतलब इस तो पहले की होगा बच्चों इस तो पहले की होगा एक दो हज़ार एक सौ नड़िनवे इस तो बाद की होगा तो बच्चों दो हज़ार दो सौ एक सत्त हज़ार अठ सौ तरवंजा तो पहला की होगा सत्त हज़ार अठ सौ बवंजा तो सत्त हज़ार अठ सौ तरवंजा तो सत्त हज़ार अठ सौ चुरुंजा अच्छा एक हज़ार तीन सौ उन्नी तो पहला एक हज़ार तीन सौ अठारह तो एक हज़ार तीन सौ उन्नी तो एक हज़ार तीन सौ बी ठीक है बच्चों अगे देखो दो हज़ार पाँच सौ उन्नवे तो दो हज़ार पाँच सौ नब्बे तो दो हज़ार पाँच सौ इक्यानवे ठीक है बच्चों दो हज़ार चार सौ एक तो पहला बच्चों दो हज़ार चार सौ तो इस बाद बच्चो दो हज़ार चार सौ दो सात हज़ार नौ सौ नड़िन्नवे फिर बच्चों की होगा आठ हज़ार फिर आठ हज़ार एक ठीक है बच्चों आगे देखो समझो करो देखो अगे चार संख्या लिखनी है देखो सात सौ तेई तेती ते दस दस चाड़ी चाड़ी के छा सात सौ तरवंजा तो सात सौ त्रेहठ सात सौ तिहत् तो सत सौ तरासी ठीक है बच्चों देखो अगे पंद्रह सौ दस भीह ती यानी पंद्रह सौ चाली पंद्रह सौ पाँह दस दस दी है ना पंद्रह सौ सठ पंद्रह सौ सत्तर दो हज़ार पाँच सौ पंताली दो हज़ार सौ सठ दो हज़ार पांच सौ पचहत्तर देखो बच्चों पंद्रह पंद्रह जोड़िए अगली संख्या बनती है तो पंद्रह होर जोड़ देंगे बन जूगा दो हज़ार पाँच सौ नब्बे फिर दो हज़ार 605 ਫੇਰ ਬੱਚੋ 15 ਹੋਰ ਜੋੜ ਦਾਂਗੇ 2600 b ਫੇਰ 5 15 ਹੋਰ ਜੋੜ ਦਾਂਗੇ ਬੱਚੋ ਕੀ 2635 ਠੀਕ ਹੈ ਬੱਚੋ ਅੱਗੇ ਦੇਖੋ 4690 4670 4650 ਦੇਖੋ ਬੱਚੋ ਹੁਣ ਘਟ ਰਹੇ ਆ 20 20 ਘਟਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ तो होर घटा दिए आप चार हज़ार छः सौ पाँह चो भी कटा देंगे ती बच गया चार हज़ार छः सौ ती चार हज़ार छे सौ दस हूँ फिर भी कटावे तो कि आजगा चार हज़ार पाँच सौ नब्बे चार हज़ार पाँच सौ कि हो जूगा सत्तर ठीक है बच्चों देखो अठ हज़ार एक सौ पठ हज़ार दो सौ अठ हज़ार दो सौ पाँह यानी कि पाँ पुड़ जा रहे हैं पाँ पुट रहे तो कि होजूगा अठ हज़ार तीन सौ अठ हज़ार तीन सौ पठ हज़ार तीन सौ सॉरी अठ हज़ार चार सौ अठ हज़ार चार सौ पाठ ठीक है चलो अगे देखो छः हज़ार तीन सौ पची छः हज़ार चार सौ पची छः हज़ार सौ पच्ची देखो आ संख्या जी है ये सौ सौ जुड़ते जा रहे हैं तीन चार पाँच तो हूँ की हो होजूगा चार हज़ार छः सौ पची छः हज़ार छः सौ पच्ची फिर छः हज़ार सात सौ पची फिर बच्चों छः हज़ार आठ सौ पच्ची फिर बच्चों छे हज़ार नौ सौ पच्ची ठीक है अगे देखो बच्चों तीन हज़ार अठ तीन हज़ार अठारह तीन हज़ार अठाई आ उरे देखो बच्चों ये बदलता जा रहा बदता जा रहा एक दो जीरो तो शुरू होया फिर एक दो हूँ अगला तीन हो जूगा तो तीन हज़ार अठत्ती फिर तीन हज़ार अड़ताली फिर तीन हज़ार अठवंजा तो फिर बच्चों तीन हज़ार अठाठ ठीक है अगे जी नौ हज़ार अठ हज़ार सत हज़ार घटता जा रहा है तो बच्चों तो की होजूगा छ हज़ार फिर पं हज़ार फिर चार हज़ार फिर बच्चों तीन हज़ार ठीक है अगे देखो हेटे लिखिया संख्याव दगेत्र संख्यावान लिखो अगेत्र का मतलब की है बच्चों अगे इस तो बाद देखो नौ सौ नड़िनवे अगेत्र का मतलब होंगे एक इस तो बाद अग्गे दी अब आप एक जोड़ देंगे तो कि बन गया बच्चों हज़ार 7000 ਚ 1 ਜੋੜ ਦਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ 7001 2018 ਚ 1 ਜੋੜ ਦਿਆਂਗੇ 2019 2899 ਚ 1 ਜੋੜ ਦਿਆਂਗੇ 2900 ਠੀਕ ਹੈ ਬੱਚੋ 4678 ਚ 1 ਜੋੜ ਦਿਆਂਗੇ 4679 4000 ਚ 1 ਜੋੜ ਦਿਆਂ ਬੱਚੋ 4001 7909 ਚ 1 ਜੋੜ ਦਿਆਂਗੇ ਵਿੱਚੋਂ 7910 पाँच हज़ार छे सौ उन्ती से एक जोड़ देंगे पं हज़ार छे सौ ती ए अगेत्र होंगे अगे इस अगे की आऊगा हूँ देखो हेठा लिखिया संख्याव दिखेत्र पिछे पिछेत्र मतलब पहला इन तो पिछे इन तो की आऊगा एक घटा उस अगेत्र से एक जोड़ते हैं इससे आप घटावे नौ हज़ार अठ सौ अठहत्र चो एक घटा देंगे नौ हज़ार अठ सौ सौ पचवंजा एक घटा देंगे हज़ार चुरंजा ठीक है बच्चों चार हज़ार आठ सौ छपंजा एक घटा देंगे चार हज़ार आठ सौ पचवंजा सत हज़ार आठ सौ नब्बे चौ एक घटा देंगे सत्त हज़ार आठ सौ उन्नवे चार तीन हज़ार नौ सौ नड़िनवे एक घटा देंगे तीन हज़ार नौ सौ अठानवे दो हज़ार अठारह चो एक घटा देंगे दो हज़ार सतारा ठीक है बच्चों पाँच हज़ार चौंक घटा देंगे कि आ गया बच्चों चार हज़ार नौ सौ नड़िनवे ठीक है बच्चों अगे देखो एक होर है छे हज़ार नौ सौ दस तो एक घटा देंगे छे हज़ार नौ सौ नौ ठीक है बच्चों ये एक्सरसाइज थोड़ी तो कंप्लीट होगी ओके थैंक यू बच्चों